अच्छा, अगर आपको खांसी हो जाए तो कैसे पता पड़े कि वो वायरल है या बैक्टीरियल है? तो देखें, इसमें कोई एक मेजर नहीं है जिससे आपको पता पड़ जाए कि ये खांसी आपको वायरल इन्फेक्शन की वजह से है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से है। इसके लिए सबसे पहले तो आपका डॉक्टर आपके फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, फिर कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं, इसके अलावा चेस्ट एक्सरे होते हैं, कुछ लंग फंक्शनल टेस्ट भी होते हैं जो आपकी इस डिज़ीज़ को, अंडरलाइंग काज को डायग्नोस करके बता सकते हैं कि आपको जो खांसी हो रही है उसकी असल वजह क्या है, आया वो बैक्टीरियल है या फिर वो वायरल है।